बारिश का मौसम हो और पीने के लिए मिल जाए गर्मा गर्म बढ़िया सी चाय तो बात ही कुछ अलग है। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं एक बढ़िया सी चाय पीने के लिए, लेकिन यहाँ पे चाय देने से पहले चाय का बिल देना पड़ता है, यानी कि चाय की पर्ची कटवानी पड़ती है। उसके बाद भैया को पर्ची दिखाने के बाद भैया आपको चाय दे देंगे। तो हमें चाय दिया है। चाय पीने में बहुत अच्छा है, बहुत ही टेस्टी चाय है यहाँ का। और यहाँ के जो कस्टमर है ना, जितना टाइम शॉप चालू रहता है ना, उतना टाइम यहाँ पे कस्टमर की भीड़ लगी हुई रहती है। और भैया के पास कुल्हड़ चाय, कुल्हड़ कॉफ़ी, बहुत सारे वेरिएंट चाय के अवेलेबल हैं। तो एक बार आप यहाँ का चाय जरूर ट्राई कर लीजिए। ये लोकेशन है पलटन में सुरभि चाय। आप एक बार यहाँ पे जरूर आकर ट्राई कर सकते हैं। बहुत अच्छी चाय है, बहुत टेस्टी चाय है। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा नया चैनल है दोस्तों। बहुत से लोग चैनल के वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसे ही वीडियो देखने को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ हमारे वीडियो को भी लाइक कीजिए। बाय बाय।